हेलो गाइस, आज हमारे पास आया है एक नया हैंडसेट मोटोरोला G54 5G। इसमें प्रॉब्लम है कि टच वर्क नहीं कर रहा, तो मैंने क्या किया, डिस्प्ले कनेक्टर के देखो 6 नंबर पोर्ट से एक जंपर निकाल के एकदम सीपीयू के बगल में, सीपीयू के नीचे जो कैपेसिटर है ये, उसके बगल से मतलब लेफ्ट साइड से मैंने जंपर मार दिया 6 नंबर पोर्ट। मारने से नहीं होता तो आपको सीपीयू रिवॉल्व करना पड़ेगा, वही और मैंने जानता नहीं था कि डिस्प्ले से प्रॉब्लम नहीं है। मैंने सोचा डिस्प्ले से प्रॉब्लम है, इसलिए डिस्प्ले को उखाड़ के फेंक दिया। कस्टमर का नुकसान हुआ, तो कस्टमर भाई साहब को मैं कहना चाहता हूँ सॉरी।